Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Sallallahu alaihi wasallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Qala al-mu'allif al-hafiz Ibn Hajar rahimahullah ta'ala fi kitabih Bulughul Maram an Abi Waqid al-Laythi radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ما قطع من البهيمة وهي حية فهو ميت أخرجه أبو داود والترمذي وحسنه واللفظ له في رواية أبو واقد الليثي رضي الله تعالى عنه سهل وهي پانی کے بیان میں آخری روایت ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے ما قطع من البہیمۃ وہی حیۃ, زندہ جانور کا جو حصہ بھی کاٹ کر الگ کر دیا جائے فہو میت, تو وہ مردہ ہے, یعنی وہ جائز اور درست نہیں ہے. زندہ جانور کا کوئی بھی حصہ کاٹ کر الگ کر لیا جائے گا کیا مطلب ہے, یعنی اسے ذبح نہیں کیا گیا ہے جانور کو, بلکہ وہ جانور ابھی اپنے نارملی زندگی میں ہے اور اس کے جسم کے گوشت کے کچھ حصے کو چھری چاقو سے کاٹ کر کے نکال لیا جائے. یہ جو کاٹ کر الگ کیا گیا گوشت ہے اس کا کیا حکم ہے؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس روایت میں فرمایا کہ وہ میت ہے, یعنی اس کا حکم وہی ہے جو ایک مردار کا حکم ہوتا ہے. ابو واقد رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس حدیث کے راوی ہیں, جن کا نام ہے الحارث بن عوف. حارث بن عوف رضی اللہ تعالیٰ عنہ واقد الیثی, ان کا نام ہے حارث بن عوف رضی اللہ تعالیٰ عنہ. یہ بدری صحابی جنگ بدر اور اس کے بعد کے مارکے میں شمولیت کا شرف انہیں حاصل ہوا ہے. سن 65 یا 68 ہجری میں ان کا انتقال ہوا اور نام کے بجائے کنیت سے مشہور ہیں, ابو واقد, ابو واقد سے مشہور ہیں. نام حارث ہے لیکن واقد سے مشہور ہیں, ابو واقد. ابو واقد الیثی رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس حدیث کے راوی ہیں. اس کے اندر ایک کلمہ ہے البہیمہ, تو ہر وہ جانور جس کی چار ٹانگیں ہوں, چار ٹانگوں والے جانور کو بہیمہ کہا جاتا ہے. وہ خشکی میں رہنے والا ہو یا پانی کے اندر, اسے بہیمہ کہا جائے گا. یہاں مراد اب اس طرح سے تو بہت سارے جانور ہو گئے جی سر, لیکن یہاں مراد وہ جانور ہے جس کا گوشت کھانا جائز اور درست ہے, یعنی جسے اگر ذبح کر دیا جائے تو ذبح کرنے کے بعد اس کا گوشت کھانا جائز اور درست. تو کوئی بھی جانور اس سے مراد نہیں ہے, بلکہ اس کو عربی زبان میں کہتے ہیں مأکول اللحم, مأکول اللحم, مأکول لحم, لحم کو معنی گوشت, گوشت اور معقول کھانے کے لیے کھایا جائے. تو جس کا گوشت کھایا جانا جائز اور درست ہے ذبح کرنے کے بعد, بہیمہ سے یہاں اسی طرح کے جانور مراد ہے. بعض روایات کے اندر جیسا کہ مسلم احمد میں ہے کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم جب مدینہ تشریف لائے
तो वहाँ के रहने वाले लोगों का तर्ज़ अमल आपके सामने पेश किया गया। क्या तरीक़ा था वहाँ के लोगों का? يعمدون الى اليات الغنم واسلمة الابل الى اليات الغنم واسلمة الابل فقال ما قطع من البهيمة وهي حية فهي ميتة। यहां दो चीजों का नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने जिक्र आया, ये दोनों ही माकूल लहम जानवर हैं, दोनों ही माकूल लहम जानवर हैं, गनम यानी बकरी, इसमें दुब्बा भी शामिल है लेकिन यहाँ मुराद बकरी ही है, और इबिल यानी ऊंट। इबिल के लिए अस्लिमा का लफ्ज आया, अस्लिमा ये सिनाम की जमा है जिसके माने होते हैं कुहान, इसके माने क्या होते हैं कुहान, यानी उसके पीठ पर जो हिस्सा उठा हुआ रहता है, ऊंट के पीठ पर जो हिस्सा ऊंचाई की तरफ उठा हुआ रहता है उसको कोहान कहा जाता है। तो ये कोहान है। और दूसरा क्या है? अलियातुल गनम। अलियात ये जमा है अलियतुन की, और अलिया किसे कहते हैं? बकरी या दुम्बा कह लें, उसके पीछे के जो हिस्से हैं, पीछे का जो हिस्सा है, और दुम के साथ साथ, दुम के हिस्से के साथ साथ गोश्त जो आ जाए, उस पे चर्बी और उस जैसी जो चीज़ें वहाँ कसरत से आती हैं उसे अलिया कहा जाता है। पीछे का जो हिस्सा है पिछवट और दुम को उसमें शामिल करते हुए उसके ऊपर जो चर्बी और गोश्त के हिस्से आते हैं, ये लोग क्या करते थे? उस हिस्से को काट लेते थे। तो बकरी में बकरी के पिछवट को और ऊंट में उसके कोहान के हिस्से को, थोड़ा सा हिस्सा या थोड़ा ज़्यादा हिस्सा वो काट लेते थे वहाँ के रहने वाले, मदीना के रहने वाले। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने ये मामला पेश किया गया कि इस तरीके से लोग इन दोनों किस्म के जानवरों के साथ ये मामला करते हैं, तो आया इस गोश्त का क्या हुक्म है? तो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या जवाब दिया? कि वो मुर्दार है, वो मुर्दार है। इससे एक मसला ये साबित होता है कि जिस्म के हिस्से से जुड़ा हुआ जो गोश्त है उसमें हयात है, उसमें क्या है? इसलिए कि मौत कब आती है? हयात के जाने के बाद। तो जब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि वो मय्यित है, इसका माना यह हुआ कि ये मय्यित होने से पहले क्या थी? हयात से थी। तो जिस्म से जुड़ा हुआ जो भी हिस्सा है, जिस्म से जुड़ा हुआ जो भी हिस्सा है उसके अंदर हयात है, उसके अंदर हयात है। अब अगर आपने जिस्म से बदन से उसे काट कर अलग कर दिया तो हयात से उसको आपने अलग कर दिया, और हयात से जब अलग कर देंगे तो मुर्दार कहलाएगी। आप देख लीजिए, ये तो खैर जान वाली चीज़ें हो गई। दरख्त की टहनियों को आप काट दें, शाख को काट दें, वो कितनी देर तक वो हरी रहेगी? काट देने के बाद नहीं हरी रह सकती, वो आहिस्ता आहिस्ता खुश्क हो जाएगी, क्योंकि हयात जहाँ से उसे हासिल था उससे उसे काट कर दूर कर दिया गया। तो काटने के साथ साथ ही हयात ख़त्म हो जाती है, अलग हो जाती है, दूर हो जाती है। इसीलिए नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यहाँ क्या फरमाया? फहुवा मय्यित, वो मुर्दार है।
वो मुर्दार है। ये तो शरई हुक्म है, और इंसानियत के एतबार से जिंदा जानवर के साथ ये जुल्म और ज्यादती का वहशतनाक एक मंजर है। शरीयत ने इसीलिए इसे मना किया। हर एक के साथ हुस्न सलूक करने का शरीयत हुक्म देती है, हर एक के साथ हुस्न सलूक का। और यहाँ हुस्न सलूक नहीं, यहाँ बदसलूकी की इंतहा उस जानवर के साथ उसके जिस्म के हिस्से को धारदार चीज़ से काट करके उसे अलग किया जाता है। ये वहशियाना अमल है, वहशियाना फेल है। इससे मुसलमानों को बचने की ताकीद की गई है। तो ये मामला वो लोग करते थे, और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने ये जब आया तो आपने ये ज़िक्र फरमाया कि ये मैत है, मुर्दार है, मुसलमानों के लिए जायज़ और दुरुस्त नहीं है। इसका पानी से क्या ताल्लुक़ है? पानी के बाब में इसे क्यों लाए हैं? क्योंकि एक नजिस जानवर अगर या नजिस चीज़ अगर पानी के अंदर वाक़े हो जाए तो क्या वो उस पानी को नजिस कर देगा या नहीं करेगा? पिछली अहादीस के अंदर इसी की तफसील बयान की गई है। अब अगर हमारे पास साफ़ सुथरा पानी है और उसके अंदर गोश्त का ये टुकड़ा जो ज़िंदा जानवर से काट कर अलग किया गया है, ज़िंदा जानवर से काट करके अलग किया गया है, तो अगर वो पानी के अंदर डाला जाएगा तो क्या हुक्म होगा उसका? गोश्त का टुकड़ा अब ये किस हुक्म में है? मुर्दार के हुक्म में है। पानी के अंदर डालते हैं तो उस पानी का हुक्म क्या होगा? भाई मुर्दा नजीस है कि नहीं? तो आया उस पानी से हम वज़ू बना सकते हैं या नहीं, ये है असल मसला। इसको यहाँ पर ज़िक्र करने के पीछे ये मसला साफ करना है और इसे वाज़े करना है कि आया हम उस पानी को वज़ू बनाने के लिए, गुस्ल करने के लिए इस्तेमाल कर सकते हैं या नहीं। अगर मुर्दार उस पानी के अंदर वाक़े हो जाए, अब मुर्दार चाहे वो पूरा जानवर हो जैसे कि चूहा गिर गया, या उस मुर्दार का कोई हिस्सा हो, जाहिर सी बात है कि नजिस थोड़ी मकदार हो या ज़्यादा मकदार में हो नजिस होगी। तो अगर नजिस चीज़ थोड़े से पानी के अंदर जाती है और अपना असर दिखा देती है तो पानी नाजायज़ होगी, उसका इस्तेमाल सही और दुरुस्त नहीं होगा। लेकिन उसके असरात तीनों में से कोई एक असर अगर पानी पर ज़ाहिर नहीं हुआ तो पानी पाक होगा, उससे वज़ू और गुस्ल हम कर सकते हैं। ये वाज़ह करने के लिए इस रिवायत को यहाँ पर ज़िक्र किया गया। मैयत का मतलब क्या है? हाँ, यहाँ पानी के बयान में क्यों उसको लाए हैं इस मसले को वाज़ह करने के लिए? ये किताबुल अतेमा तो नहीं है कि गोश्त खाना जायज़ है या नाजायज़ है, यहाँ ये मसला तो नहीं है। यहाँ बाबुल मियाह के अंदर इसे इस रिवायत को ज़िक्र किया गया है, यानी खाने वाले बाब में इस रिवायत को यहाँ नहीं लाया गया है, बल्कि बाबुल मियाह के अंदर इस रिवायत को लाया गया है। इसका माना यह है कि पानी से इसका कोई ना कोई रिलेशन है, कोई ना कोई ताल्लुक है। तो कौन सा ताल्लुक है? अभी जो आपके सामने ज़िक्र किया गया,
तो गोश्त का ये टुकड़ा ऐसे ही है जैसे कि एक जानवर जो अज खुद मर जाए, यानी ज़बह ना किया गया हो, खुद से मर जाए और मर जाने के बाद, मुर्दार हो जाने के बाद उसका जो हुक्म होगा वही हुक्म इस गोश्त के टुकड़े का होगा। यहाँ एक मसला और भी काबिले ज़िक्र है कि एक जानवर ऐसा भी है कि वो ज़िंदा रहता है लेकिन उसकी ज़िंदगी ही में उसके जिस्म के कुछ हिस्से को काट कर निकाल लिया जाता है, वो ज़िंदा है और उसके जिस्म के कुछ हिस्से को काट कर उससे अलग कर दिया जाता है लेकिन उसे मुर्दा नहीं करार दिया गया है। जानते हो कौन सा जानवर है? उसको गजाल कहते हैं। गजाल यानी गजाल हिरन, गजालुल मिस्क है, खुशबू, यानी उसके जिस्म के कुछ हिस्से के अंदर उसे आप अगर काट लेते हैं, काट के अलग कर देते हैं तो वो खुशबू का हिस्सा है जो उससे अलग किया जाता है। आप ऐसे समझें कि जैसे एक मुर्गी अपने जिस्म से कुछ चीज़ को अलग करती है तो उसे आप खाते हैं, जिसे अंडा कहते हैं आप, तो जायज़ है, हालांकि वो मुर्गी अभी ज़िंदा है। इसी तरीके से ये हिरन उसके जिस्म के कुछ हिस्से के अंदर अल्लाह रब्बुल आलमीन ने ऐसा टुकड़ा रखा है कि उसे आप काट करके खुशबू के तौर पर उसे इस्तेमाल करते हैं। उसकी अपनी तफसीलात हैं जो अहले इल्म ने ज़िक्र की हैं, तो उसका हुक्म भी वही है, यानी जायज़ और दुरुस्त है। तो गोया कि वो ऐसे है जैसे कि अंडे को उससे अलग किया गया हो, उसके जिस्म से उस अंडे को अलग किया गया हो, हालांकि उसका उसकी ज़िंदगी से कोई ताल्लुक़ नहीं है। इसी तरीके से और ये उसके चमड़े ही से ये चीज़ निकलती है, उसके चमड़े ही से, वो जब मुकम्मल हो जाता है तो उसके चमड़े से वो चीज़ निकलती है और उसका इस्तेमाल किया जाता है और ये खुशबू बहुत आला दर्जे की होती है। उसके नाफ़ के आसपास में ये जगह होती है जहाँ से इसको लिया जाता है। इसी तरीके से अगर ऊन और बाल को काट करके अलग किया जाए, जानवर ज़िंदा है और उसके जिस्म से ऊन को और बाल को काट कर आप अलग करते हैं तो ये काटना जायज़ और दुरुस्त है, और जिस चीज़ को आपने काट कर अलग किया है वो मैता के हुक्म में नहीं है, ये मुस्तस्ना है, ये उससे अलग है। ऊन और बाल को अहले इल्म ने इससे मसला ये मुस्तमद किया है कि बदन बदन के साथ जो चीज़ जुड़ी हुई है, अटैच है, अगर उसे आप काटते हैं तो मैता के हुक्म में होगा, और बदन के हिस्से से जो चीज़ मुनफसिल है, अलग है, उसे आप काटते हैं तो वो मैता के हुक्म में नहीं होगा। जैसे कि बाल और ऊन वगैरह जिस्म के ऊपर निकलता है, जिस्म से बदन के
ऊपर निकलता है, अंदर से आता है और चमड़े के ऊपर ये जाहिर होता है। तो जिस्म का वो हिस्सा जो बदन के साथ, गोश्त का वो हिस्सा या कोई भी चीज़ जो बदन के साथ टच हो, अगर उसे काट कर अलग किया जाए तो वो नाजायज़ और हराम है। लेकिन अगर मामला ऐसा हो कि वो उससे अलग है तो फिर कोई हर्ज की बात नहीं है। जैसे कि यहाँ बाल के हवाले से ज़िक्र किया गया। इसी के साथ साथ बाबुल मियाँ से मुतालिक जो अहादीस हैं वो ख़त्म होती है। इसके आगे है बाबुल आनिया, बाबुल आनिया ये आखिरी रिवायत थी मियाँ से मुतालिक। आनिया मुफरद है, वाहिद है, उसकी जमा है अवानी, बल्कि ये कहें आनिया भी जमा है, उसका मुफरद है इनाउन और उसकी जमौल जमा है अवानी, और इसके माने होते हैं बर्तन। इना के माने होते हैं बर्तन। पानी के बाद बर्तन से मुतालिक कुछ अहकाम और मसाइल को ज़िक्र करने की वजह क्या हो सकती है? हाँ, पानी का इस्तेमाल करना ये बर्तन के बग़ैर मुश्किल होता है। पानी का इस्तेमाल बर्तन के बग़ैर मुश्किल होता है। किसी न किसी बर्तन के वास्ते ही से आदमी पानी का इस्तेमाल अपनी मर्ज़ी के मुताबिक करता है। इसलिए पानी चूँकि बहने वाली चीज़ है, इसलिए उसको रोकने के लिए बर्तन का यहाँ ज़िक्र किया गया। एक और वजह है बर्तन से मुतालिक अहकाम और मसाइल बयान करने की, एक और वजह है, और वो ये कि बर्तन से मुतालिक नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कुछ चीज़ों से मना किया है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात में कुछ ऐसी भी चीज़ें वारिद हुई हैं कि जिसमें आप मना करते हैं अपनी उम्मतियों को कि फलां और फलां किस्म के बर्तन इस्तेमाल ना किए जाएं। बर्तन तो बाज़ किस्म के बर्तनों से नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने चूंकि अपने बाज़ उम्मतियों को मना फरमाया है, इसलिए मुनासिब ख़्याल किया गया कि शरीयत के जो अहकाम बर्तन से मुतालिक हैं, चूंकि पानी के लिए उसकी ज़रूरत है, तो उन्हें यहाँ बयान किया जाए, यहाँ उन्हें बयान किया जाए ताकि वो बात वाज़े हो सके। किताबु तहारा के शुरू में एक मसला ज़िक्र किया था और यहाँ भी उस मसले को दोबारा ज़िक्र करना या उसकी याद दहानी मकसूद है कि बर्तन में असल क्या है। बर्तन अगर कोई मसला जानना चाहे या नहीं जानता और ये समझना चाहे कि बर्तन पाक है या नापाक, तो हर चीज़ की कोई ना कोई असल और बुनियाद हुआ करती है। बर्तन के ताल्लुक से भी कोई ना कोई बुनियाद और उसकी असल है। तो बर्तन में असल क्या है? पाकी। बर्तन में असल पाकी है, यानी उस वक्त तक उसे नजिस और हराम नहीं कहा जा सकता, नजिस और हराम नहीं कहा जा सकता जब तक कि उसकी नजासत और उसकी हुर्मत के ताल्लुक से दलील किताब व सुन्नत की हमें वाज़ह तौर पर मिल न जाए।
कि फला किस्म का बर्तन आप नहीं इस्तेमाल कर सकते। तो अब ऐसे में बर्तन सोने और चांदी का भी हो सकता है, लोहे और पीतल का भी हो सकता है, और आज के दौर में प्लास्टिक का भी बर्तन है, फाइबर का भी बर्तन है, और भी बहुत सारे अक्साम और अनवा हैं बर्तनों के। तो जितने भी अक्साम हो सकते हैं या मौजूद हैं, उन सब के अंदर शरीयत का जो हुक्म है वो यही कि असल बर्तन के अंदर तहारत और पाकी है। इसकी एक मशहूर दलील और वाज़ह दलील क़ुरान मजीद की सूरह बकरा की वो आयत जिसमें अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इरशाद फरमाया, हुवल्लज़ी ख़लक़ लकुम मा फ़िल अर्ज़ जमीआ, हुवल्लज़ी ख़लक़ लकुम मा फ़िल अर्ज़ जमीआ, ज़मीन के अंदर जो भी चीज़ें हैं वो तुम्हारे नफ़ा और फ़ायदे के लिए अल्लाह रब्बुल आलमीन ने पैदा की हैं। तो इससे कैसे मसला क्लियर होकर के सामने आया इस आयत से, जो कुछ है फ़ायदा तब उठा सकते जब वो हलाल और पाक हो। जब वो चीज़ हलाल और पाक हो तब जा कर के उससे हम फ़ायदा उठा सकते, अगर हलाल और पाक नहीं है तो उससे हम फ़ायदा नहीं उठा सकते। आइए इस बाब में जो रिवायतें मुअल्लिफ ने ज़िक्र की हैं उन रिवायतों को पढ़ा जाए। इस बाब में बाबुल आनियह बर्तन के बर्तन का बाब के तहत मुअल्लिफ ने कई हदीसें पेश की हैं। आइए पहली हदीस पढ़ते हैं हज़रत हुज़ैफ़ा इब्न यमान रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से। हुज़ैफ़ा इब्नुल यमान ये दोनों सहाबी हैं, हुज़ैफ़ा बेटे हैं और यमान वालिद हैं, दोनों सहाबी हैं और दोनों जंगे उहुद के अंदर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ शरीक रहे। हज़रत हुज़ैफ़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु जो इस रिवायत के रावी हैं, उनकी एक बहुत बड़ी खसूसियत यह है कि वो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के राजदार थे, साहिबु सिर्री रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, साहिबु सिर्री रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के राजदार सहाबी थे। सन 35 या 36 हिजरी में उनका मदाइन में इंतकाल हुआ। हज़रत हुज़ैफ़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की वफ़ात सन 35 या 36 हिजरी में उस साल में हुआ है जिस साल में हज़रत उस्मान रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की शहादत हुई, एक ही साल में, बल्कि एक से डेढ़ महीने के फ़र्क के साथ इनकी वफ़ात होती है और हज़रत उस्मान रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की शहादत होती है। हज़रत हुज़ैफ़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु रिवायत फरमाते हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इशात फरमाया, ला तशरबू फ़ी आनियति ज़हब वल्फिज़्ज़ा, ज़हब सोना, अल्फिज़्ज़ा चांदी, सोने और चांदी के बर्तन में ना पियो, वला तकुलू और ना खाओ, फ़ी सिहा फ़ी ही मा, बाज़ नुस्खों में है फ़ी सिहाफ़िहा, अगर सिहाफ़िहिमा रहे तो ज़्यादा अच्छा है, और अगर बग़ैर मीम के है तब भी कोई हर्ज नहीं, लेकिन मीम के साथ रहे तो बात एकदम क्लियर और वाज़े होती है। फ़ी सिहाफ़िहिमा और उन दोनों बर्तनों के अंदर ना खाओ, सिहाफ़ जमा है सहफ़तुन की, साफ़ा का मतलब प्लेट बर्तन। इमाम कसाई रहमहुल्लाह सहफ़ा के मफहूम में ज़िक्र करते हैं कि वो प्लेट कि जिसमें पांच लोग एक साथ मिल कर के खाएं और आसूदा हो जाएं, पांच लोग यानी पेट भर जाए,
पांच लोग खाना खाएं, तो पांच लोग एक थाली के अंदर खाना खाते हैं, तो आप अंदाज़ा कर लें कितनी बड़ी थाली होगी। उसी को सहफा कहेंगे। यानी गोया कि छोटी छोटी प्लेटें भी होती हैं और बड़ी बड़ी थालियां भी होती हैं, है ना। असल में लोग पहले इकट्ठे खाना खाया करते थे। इकट्ठे का मतलब एक साथ में, दो चार छः लोग एक साथ खा सकते हैं एक बर्तन में, इस तरह से उनके खाने का सिस्टम था। बल्कि बाज़ मौके पर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसकी रहनुमाई भी फरमाई है। एक सहाबी कहने लगे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से, मैं खाता हूँ और आसूदगी नहीं होती, यानी ऐसा लगता है कि अभी चाहत बाकी है, आसूदगी नहीं होती यानी अभी चाहत बाकी है, अंदर से आसूदगी नहीं होती। तो क्या कहा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, लअल्लकुम तअकुलूना मुतफर्रिकीन, शायद आप लोग अलग अलग खाना खाते हैं, अलग अलग यानी हर एक की प्लेटें अलग हैं। लअल्लकुम तअकुलूना मुतफर्रिकीन, तो उन्होंने कहा हाँ हम ऐसा ही करते हैं। तो आपने फरमाया कुलू जमीअन, एक साथ खाओ। तो इस रिवायत के अंदर आप देखें कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने लोगों को एक साथ मिल बैठने का, खाने में एक साथ मिल बैठने का आपने हुक्म दिया। तो यही असल है, असल यही है कि हम खाने के हवाले से वो तरीक़ा अपनाएं, गरचे हमारे यहाँ बहुत कम राइज है, पर इसे अगर रवाज दिया जाए तो आहिस्ता आहिस्ता ये लोगों के दरमियान राइज हो सकता है। बहुत सारे फ़वाद हैं, उन फ़वाद में से एक फ़ायदा यही है जो सहाबी रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ज़िक्र फरमाया कि हमें आसूदगी नहीं होती, और आसूदगी का तरीक़ा नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस्तेमाईयत के साथ खाने को ज़िक्र फरमाया। यहाँ सवाब की बात नहीं है, यहाँ दुनियावी एतबार से एक फ़ायदे की बात है कि आपको ये ज़ाहिरी फ़ायदा मिलेगा कि कम में ज़्यादा लोग, यानी कम खाना है और ज़्यादा लोग उससे आसूदा हो जा रहे हैं, तो ये बरकत है जो खाने के बीच में आसमान से अल्लाह रब्बुल आलमीन नाजिल फरमाता है, और इस्तेमाईयत की ये बरकत उसके ऊपर है। तो गोया कि दो दो किस्म की बरकतें उसमें हासिल होती हैं जो अकेले अकेले में हासिल नहीं होती। तो इस रिवायत के अंदर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये दोनों बातें ज़िक्र फरमाई, फ़इन्नहा लहुम फ़िद दुनिया, आपने मना किया और मना करने के बाद ये ज़िक्र फरमाया, क्योंकि ये है उनके लिए है दुनिया में, क्योंकि ये है उनके लिए है दुनिया में, वलकुम फ़िल आखिरह, और तुम्हारे लिए है आखिरत में। उनके लिए है दुनिया में से क्या मुराद है, यानी कुफार और मुशरिकीन के लिए हैं, सोने और चांदी में वो लोग खाते थे, तो उनके लिए है दुनिया में और तुम्हारे लिए है आखिरत में। तो उनके लिए दुनिया में है और तुम्हारे लिए आखिरत में है, ये वजह के तौर पर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जिक्र फरमाई, यानी तुम्हारे लिए दुनिया में ये नहीं है, तुम्हारे लिए दुनिया में ये नहीं है, यानी आप ना खाएं ना पिएं, ना तो सोने के बर्तन में ना चांदी के बर्तन में। उनके लिए दुनिया में है से क्या मुराद है, जायज़ है उनके लिए, क्या कहना चाहते हैं नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, उनके लिए दुनिया में है यानी जायज़ है उनके लिए, वो मुसलमानों के लिए ना जायज़ है, जो चाहे करे आज़ाद हैं, नहीं ऐसा नहीं है। देखिए इख्तलाफी मसला ज़रूर है, पर इसमें राजे ये है कि कुफार भी शरीयत के मुखातब हैं, मुकल्लफ़ हैं, जैसे कि मुसलमान मुकल्लफ़ हैं इस शरीयत के जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर नाजिल हुई,
चाहे वो फ़राइज और वाजिबात हों और चाहे वो मनहियात और मुहर्रमात हों, जैसे कि इस उम्मत के ऊपर उसका उसके मुताबिक चलना ज़रूरी है, ऐसे ही उन लोगों के लिए भी जो कि कुफ्फार और मुशरिकीन हैं उनके लिए भी वही हुक्म है, हुक्म अलग नहीं है। तो क्या मतलब होगा, जो लोग इसकी मुखालफत करेंगे यानी रब के हुक्म की मुखालफत करेंगे, नमाज रोज़े और इन सारी चीज़ों से दूर रहेंगे, मुहर्रमात का इर्तिकाब करेंगे, इन सब चीज़ों की सज़ाएं उन्हें दी जाएंगी। قالوا لم نكن من المصلين ولم نكن نطعم المسكين, ये दोनों चीज़ें वो हैं जो मुसलमान आम तौर पर अपने लिए समझते हैं, लेकिन कुफार इस चीज़ को ज़िक्र करेंगे और आगे अकीदे की बात ज़िक्र करते हैं, وَكُنَّا نُكَذِّبُ بِيَوْمِ الدِّينِ। तो इससे पता चलता है कि मुसलमान जैसे मुखातब हैं इस शरीयत के, कुफार भी इस शरीयत के मुखातब और उसके मुकल्लफ हैं, ज़रूरी है कि वो इसका एहतराम करें, इसे अपनाएं, इसके मुताबिक अपनी ज़िंदगी को गुजारें, वरना कुफ्र का जो की जो ख़तरनाक सज़ा है उस सज़ा के साथ साथ ये जो वाजिबात और मुहर्रमात हैं उसके ऊपर ये सज़ाएं आएंगी। और अगर मुसलमान इन्हीं गुनाहों का इर्तिकाब करता है तो मुसलमान को भी ये सज़ाएं, अगर अल्लाह ने माफ़ नहीं किया तो ये सज़ाएं उनके ऊपर भी आएंगे। दे दिया था किसी गैर मुस्लिम को या दे दें? हाँ, तो गैर मुस्लिम से हम ये नहीं मुराद ले सकते कि मर्द हजरात ही उसका इस्तेमाल करें, मर्द हजरात ही उसका इस्तेमाल करें, उनको हदिया तो ज़रूर दिया अपने भाई को, लेकिन इसका ये माना नहीं है कि वो ख़ुद ही उसका इस्तेमाल करें। उनके घर में बहुत सारी ख़वातीन हैं, वो ख़वातीन उसका इस्तेमाल कर लें। अला कुल्ले हाल, ये एक मसला है इख्तिलाफी, और इसमें ये राजे है कि फुरूए शरीयत के मुखातब जहां मुसलमान हैं वहीं कुफार और मुशरिकीन भी हैं। और दूसरी बात ये इस रिवायत के अंदर जो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ज़िक्र किया है फ़इन्ना लहुम फ़िद दुनिया, ये उनके लिए दुनिया में है, इससे मुराद क्या है, यानी दुनिया में वो इसको इस्तेमाल करते हैं, अमरे वाक़े की ख़बर है, अमरे वाक़े की खबर है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये बयान कर रहे हैं कि वो ऐसा करते हैं और आप ऐसा मत करो, वो ऐसा करते हैं पर आप ऐसा ना करें, ये रहनुमाई नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुसलमानों को दे रहे हैं कि उनके जैसा आप मत करें, वो ऐसा करते हैं पर आप ऐसा मत करें। फ़इन्ना लहुम फ़िद दुनिया, इसी तरीके से अगर सोने और चांदी खालिस हों तो उसका तो ये हुक्म है, लेकिन अगर खालिस सोना और चांदी ना हो बल्कि वो किसी और चीज़ का वो बर्तन हो, लेकिन सोने और चांदी का पानी उसके ऊपर चढ़ाया गया हो, सोने और चांदी का पानी, तो उसका क्या हुक्म होगा? सोने और चांदी का पानी उसके ऊपर लगा दिया गया हो तो उसका क्या हुक्म होगा? हैं, क्या वही हुक्म होगा? हैं, कहते हैं हर चमकदार चीज़ सोना नहीं हुआ करती। देखिए, लोहे के ऊपर अगर स्टील का आप पानी लगा दें तो स्टील समझ करके लोग बेचेंगे मार्केट में, हैं,
नहीं, उसके ऊपर लोहे के ऊपर स्टील लगाते कितने लोग बेचते हैं, बर्तनों को देखिए कितना धोखा होता है अंदर लोहा और ऊपर स्टील का पानी है, देखने में कुछ समझ में नहीं आता, लेकिन जब वो लगाते हैं चुंबक लगाते हैं उसके अंदर तो पकड़ लेता है, तो कहते हैं कि इसके अंदर लोहा है, लोहे का इस्तेमाल है, खालिस ये नहीं है स्टील, तो उसको स्टील कहते ही नहीं, स्टील का भाव भी नहीं देंगे, स्टील का भाव उसको नहीं देते। इसलिए कहा जाता है लिल अक्सरी हुक्मुल कुल, लिल अक्सरी हुक्मुल कुल, जो चीज़ ज़्यादा होती है हुक्म उसी का होता है, जो चीज़ ज़्यादा होती है हुक्म उसी का होता है। तो यहाँ अगर देखें कि जो बर्तन तैयार किया गया है वो स्टील का बर्तन हो, पीतल का बर्तन हो, लोहे का बर्तन हो, और ऊपर से पानी किस चीज़ का लगाया गया, सोने का या चांदी का पानी लगा लिया गया, तो इसमें किस कौन सा मादा ज़्यादा है, वो जिसका बर्तन तैयार किया है हमने वही सब कुछ है, हल्का सा मामूली सा उसके ऊपर पानी है, तो जिस चीज़ का पानी है उसको उसका हुक्म नहीं दिया जा सकता, ना ही उसका रेट लगेगा, ना ही उसको बेचा जाएगा, ना ही उसके एतवार से लोग मुआमला कर सकते। तो जब उसका हुक्म मिला ही नहीं है तो शरई एतवार से भी उसका वो हुक्म नहीं होगा, लेकिन बेहतर और अफजल ये है कि इंसान बचे, बेहतर और अफजल ये है कि इंसान ऐसे प्लेटों या ऐसे बर्तनों से वो अपने आप को बचाए। इसमें एक मसला ये भी है कि क्या सिर्फ खाने और पानी के हद तक ये मसला है, या इसके अलावा भी, खाने और पीने के अलावा और भी बहुत सारे इस्तेमाल सोने और चांदी के, मिसाल के तौर पर आपने चारपाई बनवा ली, तो चारपाई ना तो खाने वाली चीज़ है और ना पीने वाली चीज़ है, है वो तो बैठने के लिए और लेटने के लिए तैयार करते हैं, तो उसका क्या हुक्म होगा भैया, ना तो खाया जाएगा और ना ही पिया जाएगा, तो उसका क्या हुक्म है। यहाँ तो कहा गया है ला ताकुलु और ला तशरबु, तो उसका क्या हुक्म होगा, इसमें इख्तिलाफ है अहले इल्म का। कुछ लोगों ने कहा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तो सिर्फ दो चीज़ों से मना किया है, तीसरी चीज़ को आप ज़बरदस्ती दाखिल नहीं कर सकते, कुछ लोगों ने ये बात कही है कि कयास करके आप तीसरी चीज़ को मत लाइए। कुछ लोगों ने कहा कि इसमें आखिर कोई ना कोई तो इल्लत है, आपने किसी न किसी वजह से तो मना किया है, तो जो वजह इसके अंदर है अगर वही वजह दूसरी चीज़ों के अंदर पाई जाएगी तो वो भी गोया कि उसका हुक्म भी वही होगा जो इसका हुक्म होगा। कह रहे हाँ ये बात तो ठीक है, तो कहें आप चलिए पता लगाते हैं कि क्या वजह हो सकती है जिसकी बुनियाद पर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सोने और चांदी के बर्तनों में खाने और पीने से मना फरमाया है। तो जब गौर करेंगे तो उसके बेजा किस्म के जो नुकसानात इंसान की ज़िंदगी में आ सकते हैं वो इसके अंदर इल्लत आ रही है। अब क्या बेजा किस्म के नुकसानात क्या आ सकते हैं, मिसाल के तौर पर इंसान ज़रूरत से ज़्यादा नाजुक और ऐशो आराम की ज़िंदगी, नाजुकपन और ऐशो आराम की बिला वजह की ज़िंदगी में बढ़ जाए। शरीयत अपने मानने वालों को इससे मना करती है, इंसान बिला वजह दुनियावी चीज़ों के, घरचे वो मुबाह हैं, उन चीज़ों के अंदर इस कदर दाखिल ना हो जाए कि वो नाजो नेमत का दिलदादा हो जाए और वो सारी की सारी चीज़ें हमारी ज़िंदगी का ऐसा हिस्सा बन जाएं कि हम बिल्कुल नाजुकपन के अंदर हमारा जीना और हमारी पूरी ज़िंदगी हो। इसको अरबी ज़ुबान में तरफ कहते हैं, क्योंकि उसके असरात इंसान के अखलाक पर भी, किरदार पर भी और उसकी दीन पर भी उसके असरात आते हैं। जो अंदाज़ इंसान अपनी ज़िंदगी का इख्तियार करेगा उसकी ज़िंदगी में उसके असरात आएंगे।
तो शरीयत ये चाहती है कि आप दरमियानी दर्जे की ज़िंदगी इख्तियार करें, बहुत ज़्यादा नाज़ो नेमत वाली ज़िंदगी के अंदर अपने आप को ना ले जाएं, ना तो बहुत गिरी हुई ज़िंदगी गुजारें, ना तो बहुत गिरी हुई ज़िंदगी गुजारें, और न ही बहुत ऐशो आराम की आला तरीन सतह पर आप अपने आप को ले जाएं। दरमियानी दर्जे की ज़िंदगी, नाज़ो नेमत की जो दरमियानी दर्जे की ज़िंदगी है, उसमें अपने आप को रखने की कोशिश करें। अल्लामा इब्न क़य्यिम रहमतुल्लाह अलैह ने बड़ी प्यारी बात कही है, वो मैं यहाँ सुनाता हूँ। वो कहते हैं, अल-इल्लतु फी इस्तेमालिहिमा, इन दोनों के इस्तेमाल में इल्लत जो हो सकती है हिया, वो ये है, मा यकसबुल क़ल्ब मिनल हैयत वल हालत अल मुनाफिया लिल उबूदिया मुनाफातन ज़ाहिरा। दिल के ऊपर जो सूरत हाल आती है वो कुछ ऐसी होती है कि इंसान के अंदर उबूदियत की जो सिफत है वो दब जाती है, और ये दूसरी वाली हालत वो उसके ऊपर गालिब हो जाती है। तो इंसान का दिल ऐशो आराम वाली ज़िंदगी, जो कि इंतहा दर्जे का ऐशो आराम हो, वो उसकी उबूदियत वाली ज़िंदगी के ऊपर गालिब आ जाती है, उसके असरात उसे ज़ाहरी तौर पर दबा देते हैं। और उबूदियत जो कि इंसान के अंदर सबसे आला तरीन सिफत होनी चाहिए, वो बजाय ज़ाहिर होने के वो दब के रह जाती है। इसलिए शरीयत ने इस तरह की चीज़ों को उनकी अपनी मसलहत के लिए मना फरमाया। तो अगर इस तरह की सिफत इंसान के अंदर आ जाए तो हलाल व हराम की तमीज़ छोड़ करके सिर्फ उन्हीं चीज़ों को हासिल करने ही में अपनी ज़िंदगी को सर्व कर देगा। इसलिए ऐसे दरवाज़ों को शरीयत ने मना बंद करने की कोशिश किया कि ऐसे दरवाज़ों को बंद कर दिया जाए ताकि दरमियानी दर्जे की ज़िंदगी गुजारते हुए अपने हदफ़ और मकसद को इंसान ना भूले और उसी के पीछे चलता रहे। तो जाहिर सी बात है, अगर प्लेट के अंदर ये सिफत आ सकती है तो दूसरी और चीज़ें जो इसी नौयत की हैं वो भी इसके अंदर दाखिल और शामिल हो सकती हैं। तो किसी भी तरह का इस्तेमाल सोने और चांदी का अगर किया जाता है मर्दों के लिए तो वो जायज़ और दुरुस्त नहीं है, अलबत्ता औरतों के लिए बतौर ज़ेवर के शरीयत ने उनकी निस्वानियत की वजह से जायज़ करार दिया है, बकिया और दीगर इस्तेमालात को हराम और नाजायज़ करार दिया है, ताकि इससे हम अपने आप को पूरे तौर पर बचा सकें, इसके जो बुरे असरात हैं, जो बुरे नताइज हैं, उससे हम अपने आप को बचा सकें। सुभानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिक, अशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंत, अस्तग़फिरुका व अतूबु इलैक, व सल्लल्लाहु वसल्लम अला नबीना मुहम्मद व अला आलिही व सहबिही अजमईन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।